हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पे। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि JKSSB की तरफ से एक इम्पॉर्टेंट नोटिस आ चुका है एग्ज़ाम से रिलेटेड, जैसे जूनियर असिस्टेंट, कंप्यूटर असिस्टेंट, जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर के जो एग्ज़ाम है वो 11 अक्टूबर से स्टार्ट होने जा रहे हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि वह कौन कौन से एग्ज़ाम है जो 11 अक्टूबर से स्टार्ट होने जा रहे हैं और कौन कौन सी डिपार्टमेंट है। जैसे हम बात करें जल शक्ति PHE डिपार्टमेंट में जूनियर स्टेनोग्राफर के एग्ज़ाम होने जा रहे हैं। चीफ इंजीनियर में जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर के एग्ज़ाम होने जा रहे हैं। हॉर्टिकल्चर में स्टेनोटाइपिस्ट के एग्ज़ाम होने जा रहे हैं। जूनियर स्टेनोग्राफर के एग्ज़ाम होने जा रहे हैं। लॉ, जस्टिस एंड पार्लियामेंट्री अफेयर में जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर के एग्ज़ाम होने जा रहे हैं। हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन में स्टेनोटाइपिस्ट के एग्ज़ाम होने जा रहे हैं। जूनियर स्टेनोग्राफर के एग्ज़ाम होने जा रहे हैं। J&K FCR में जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर के एग्ज़ाम होने जा रहे हैं। PHE डिपार्टमेंट में जूनियर असिस्टेंट के एग्ज़ाम होने जा रहे हैं। ऐसे ही बहुत सारे एग्ज़ाम 11 अक्टूबर से होने जा रहे हैं, जैसे कैशियर, क्लर्क, कंप्यूटर असिस्टेंट, कैड्रिक्स क्लर्क, वेलफेयर ऑर्गेनाइज़र, ही 1788 पोस्ट के आपके एग्ज़ाम होने जा रहे हैं 11 अक्टूबर से। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करना और लाइक करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।